देसीइलाज.com में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम आपको एक छोटी सी टिप देंगे खांसी के ऊपर। अगर आपको खांसी आ रही है, काफ़ी समय से आ रही है और दवा से अगर बिल्कुल सही नहीं हो पा रही है, तो आप एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करके देखिए। सुबह उठकर ब्रश करने के बाद, कुल्ला करने के बाद आप 4-5 दाने काली मिर्च के ले लीजिए। हरी तुलसी के ताजे पत्ते 4-6 तुलसी के पत्ते ले लीजिए और 2-3 दाने मिश्री के ले लीजिए और इनको आप मुंह में रख के धीरे धीरे चबाइए। इसको जब चबाएंगे तो इसकी जो लार आपके मुंह में बनेगी, उस लार को आप धीरे धीरे सिप करके आप उसको अंदर जाने दीजिए। आप देखिए, ट्राई करके देखिए, खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। बहुत छोटी स्टेप है लेकिन कई बार बड़ी कारगर सिद्ध होती है। ट्राई करना ना भूलें और अगर आपकी इससे खांसी सही होती है तो हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिए। YouTube पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और हमारी वेबसाइट को लाइक करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।